इनकलाब फ्रांस गोइटे और वोल्टा वादिय गुम इन शे सीरियल उन्नीसवीं किस्त शारि कैंप फायर के गिर्द बैठकर तहजीबी तरक्की पर बहस हम सभी जहनी तौर पर शराबो थे औसगर ने कहा रोशन ख्याली और खास तौर पर दौरे दलाइल में लिखी गई फ्रांसीसी मुफकरों की तहरीरों में सोच और फसुदा मजहबी रिवायत से बगावत बिलाखिर नतीजा खेज साबित हुई अमरीकी इनकलाब में फ्रांस के बादशाह की भरपूर माली मदद बरतानिया की दुश्मनी और बोगज माविया के सिवा और कुछ न थी बल्कि इस माली मदद की वजह से फ्रांस में गुर्बत मजीद फैल गई आम लोग दो वक्त की रोटी को मोहताज होने लगे तख्त पर झालिम बादशाह बैठा था और जरखेज जमीनों पर मजहब के साहूकारों का कब्जा था नतीजा सत्रह सौ उनासी से लेकर सत्रह सौ निन्यानवे तक के खूनी इंकलाब की बादशाह के बिला रोक टोक की अलामत बेस्टल जेल की जंजीरें टूटते ही पहले पेरिस और फिर पूरे फ्रांस में फिसादात फूट पड़े चर्च मसमार हुए महलात लूट लिए गए और मुश्तिल आवाम ने हाकिमों और उमरा के सर तन से जुदा कर दिए कुछ वर्षों तक तो फ्रांस रिपब्लिक रहा लेकिन फिर फौजी आमिर निपोलियन ने तख्त संभाल लिया। उन्नीसवी सदी के आगाज में ज्यादातर यूरोप पर कब्जा कर चुका था लेकिन वो बरतानिया और रूस में कामयाब न हो सका डेविड डेहते अलाव में एक और सूखी लकड़ी फेंकते हुए बोला 1790 में गोयटे वुड्सवर्थ और कॉलरिज ने मिलकर रोमानवी अदी तहरीक की बुनियाद रखी थी जो इंसान के जज्बात और महसूस को अदब का बुनियादी और अहम मौजू कर करार देती थी अट्ठारह सौ में इटली के एलेसान्ड्रो वोल्टा ने दुनिया की पहली बैटरी बनाई और इस कारनामे की बदौलत उसका नाम बिजली की बुनियादी इकाई वोल्ट की सूरत में आज भी जिंदा है तिब के शोबे में फ्रांसीसी डॉक्टर रेनी लिनिक ने 1814 में पहला स्टेथोस्कोप इजाद करके दिल और सांस लेने की आवाज़ें सुनी और मर्ज का पता चलाने की कोशिश की फ्रांसीसी में 1812 में बारह में खुराक को हवाबंदाग के कैन में महफूज करने की पहली कामयाब कोशिश हुई और इस इजाद का सबसे पहला फायदा फ्रांसीसी फौज ने उठाया 1803 में बरतानिया में पहली बार भाप के इंजन को रेलवे इंजन के तौर पर इस्तेमाल करने की कोशिश तो जरूर हुई लेकिन वो अंतहाई सुस्त रफ्तार साबित हुआ जारी है वैल्यूवर्सिटी